आप किसी भी ऑल इन वन में इजीली रैम अपग्रेड कर सकते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पर डेल का ऑल इन वन लिया हुआ है, इसको आप इस तरीके से साइड से ओपन कर लेना है। ओपन कैसे करते हैं उसका मैंने पूरा वीडियो अपलोड कर दिया। इसका आपका इसका पीछे का बैक कवर होता है, बैक कवर आपको उठाना है और फिर आपको लोकेट करना है कि इसमें रैम कहाँ लगी हुई है। तो अब यहाँ साइड में देखोगे तो यहाँ पर रैम का जो स्लॉट है उसके ऊपर लिखा हुआ है पुल, तो इसके ऊपर हल्का सा प्रेस करके मैं रैम निकाल दूंगा। रैम निकालने के बाद आप यहाँ देख सकते हो मेरा 2 GB DDR3 का रैम है। इस तरीके से आप अपना रैम अपग्रेड कर सकते हो। ये जो आपको स्क्रीन पर रैम दिख रही होगी मैं आपको यहाँ से इजीली दिखा देता हूँ। ये अपनी रैम है जो सिंगल आईसी की रैम है।